आज तो इस चोर ने हद ही पर करती, क्योंकि इस चोर ने जंगल के शैतान के बेटे को चुरा लिया और इन अंडों में छुपा दिया। इस अंडे में ढूंढते हैं, इस अंडे में तो नहीं निकला। चलिए तो अब इस हर जैसे अंडे को छोड़कर देखते हैं कि इसके अंदर शैतान का बेटा मिलता है कि नहीं। बेटा, मैं तुझे मैजिक करना सिखाती हूँ। सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर उसके बाद शेयर वाली बटन पर क्लिक करना है और व्हाट्सएप पर दबा कर रखना है। कुछ इस प्रकार का मैजिक होगा। अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो बेटा खुद ही करके देख लो। अरे नहीं मिला इसमें। चलिए तो अब इस सोने के अंडे को फोड़कर देखते हैं इस एंड में निकलता है कि नहीं रही। क्या इस एंड में यह शैतान का बेटा निकल गया? चलो इस चोर की जान बच गई। मैं तो शैतानी से मार डालता